बारिश का मौसम हो और मम्मी मुझसे अदरक और मसाले वाले चाय की डिमांड ना करें, ऐसा तो बिल्कुल नहीं हो सकता। तो चलिए क्यों ना मैं आप लोगों से भी शेयर कर दूं अपनी ये स्पेशल रेसिपी। इसके लिए यहाँ पे मैंने 2 इलायची छोटी, 1 जवित्री, 1 लौंग लेके बहुत अच्छे से क्रश कर लिया है। और इसको क्रश करने के बाद मैं प्रॉपर एक जिंजर का पीस लेती हूँ, उसको पील करके तब तक क्रश करती हूँ जब तक उसका हल्का सा जूस बाहर ना आ जाए। उसके बाद हॉट बॉइलिंग वाटर में मैं इसको ऐड करके बहुत अच्छे से बॉईल देती हूँ। उसके बाद 2 टेबल स्पून्स चाय पत्ती डालती हूँ और उसको बहुत अच्छे से बॉईल करती हूँ। फिर उसमें थोड़ा सा मिल्क ऐड करती हूँ और मिल्क ऐड करने के बाद मैं उसको तब तक बॉईल देती हूँ जब तक चाय पूरी तरह से पक ना जाए। आप भी इसको एंजॉय कर सकते हैं। प्लीज़ लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब फॉर मोर सच वीडियोज़। थैंक यू एंड हैव अ नाइस डे।